दरिया चनाब में ऊंचे दर्जे का बड़ा सैलाब। जलालपुर पीरवाला में इन्हला तेजी से जारी। रेस्क्यू ऑपरेशन में पाक फौज के साथ नेवी भी शामिल है। मजीद सूरत हाल जान लेते हैं शेर शाह बंद पर मौजूद अपने नुमाइंदे चौधरी अब्दुर्रहीम शाहिद से। अब्दुर्रहीम, आगाह कीजिएगा, मौजूदा सूरत हाल क्या देख रहे हैं आप इस वक्त वहाँ पे? आज को मुल्तान को हाई अलर्ट करार दिया जा चुका है और हेड त्रीमू से आने वाला ऊंचे दर्जे का दूसरा बड़ा जो सैलाबी रेला है 5.5 लाख की ओसिक का, वो मुल्तान की हदूद के अंदर जो है वो दाखिल होना शुरू हो गया है, जिसके बाद जो है हेड मोहम्मद वाला पर जो महकमा आपाशी की जो है अकबर फ्लड बर्न पर गेज लगाई गई है, उसमें जो है मुतवातर जो है उसकी सतह जो है वो बुलंद हो रही है। और इस वक्त मैं शेर शाह बंद के उस मकाम पर मौजूद हूँ, यहाँ जो पर जो है जिसको जो है इंतज़ामिया की जानिब से जो है वो ब्रीच करने का फ़ैसला किया गया है। और यहाँ पर इस वक्त जो है मेरे दाएं जानिब जो है हैवी मशीनरी मौजूद है और इसका जो कंट्रोल मुकम्मल तौर पर जो है पाक आर्मी ने जो है वो संभाला हुआ है। और इस वक्त इंतज़ामिया की जानिब से शेर शाह के मुल्हिका इलाकों जलालपुर पीरवाला शुजाबाद से जो है रेस्क्यू का जो अमल है उसमें जो है वो तेज़ी लाई गई है। और अभी इंतज़ामिया जो टेक्निकल एक कमेटी है वो जायज़ा ले रही है कि सही इंतजामिया इस वक्त टेक्निकल इशूज़ का जायज़ा ले रही है। अब्दुर्रहीम शाहिद शेर शाह बंद से अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया।